Guys, computer education. Today, I am going to discuss the classification of computers or types of computers. In the previous video, we have seen the different generation of the computers. Today, I will start the classification of the computers. Ame purva video re समस्त देखिछंती जेनरेशन ऑफ द कंप्यूटर बा कंप्यूटर रो पीढ़ी पांचटा कंप्यूटर रो पीढ़ी हमें पढ़ी छंती वर्तमान बा आज का YouTube चैनल ले हमें देखिबा टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स और क्लासिफिकेशन ऑफ द कंप्यूटर्स अर्थात कंप्यूटर रो विभागीकरण कंप्यूटर को केते भाग रे विभक्त टोटल करा जाय छी से विषय रे आज डिस्कशन करला जदी आपन को मो वीडियो टी भलो लागथु एवं बुझी पार्थिले तेबे मते लाइक करंतु एवं आपण मानक फ्रेंड पर शेयर करंतु थैंक यू जय जगन्नाथ नाउ वी स्टार्ट आवर टीचिंग द डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स और क्लासिफिकेशन ऑफ द कंप्यूटर्स टोटली कंप्यूटर्स आर डिवाइडेड इनटू थ्री टाइप डिपेंडिंग अपॉन देयर साइज data and purpose. On the basis of size, again, computers are divided into four types, that is microcomputer, mini computer, mainframe computer, supercomputer. Next, on the basis of data receiving and processing, computer will be divided into three types. Number one, analog computer, number two digital computer, number three hybrid computer, and number three hybrid computer. On the basis of a purpose, the computer is divided into two types. Number one, general purpose computer, number two, specific purpose computer. So overall, ame kahiba ku gale, computer ku tini bhagre bibhakta kara hai, kemiti, na ta size, साइज अनुसार एवं की प्रकार डाटा को रिसीव करुची एवं को उद्देश्य रे कंप्यूटर को व्यवहार करा जाउची एही पर भाव रे कंप्यूटर को टोटल ऊपर तीन भाग रे व्यक्त करा जाय जो साइज ऊपर साइज अनुसार कंप्यूटर को पुनः चार भाग रे व्यक्त करा छी गोटेला माइक्रो कंप्यूटर गोटेला मिनी कंप्यूटर आउडेला मेनफ्रेम कंप्यूटर फोर्थ वाला सुपर कंप्यूटर डाटा कंप्यूटर की प्रकार डाटा को रिसीव करुची बा आमे को प्रकार डाटा कंप्यूटर को दोउचंती से अनुसार आमे कंप्यूटर को तीन भाग रे व्यक्त करचंती नंबर 1 एनालॉग कंप्यूटर नंबर 2 डिजिटल कंप्यूटर नंबर 3 हाइब्रिड कंप्यूटर को उद्देश्य रे आमे कंप्यूटर को व्यवहार करचंती सेति पई कंप्यूटर को पुनः दो भाग रे व्यक्त कराची नंबर 1 जनरल पर्पस कंप्यूटर नंबर 2 स्पेसिफिक पर्पस कंप्यूटर अब ए जो कंप्यूटर गुड़ी के विषय रे गोटी गोटी संपूर्ण भाव रे डिस्कशन करिया आ भीतर इंपोर्टेंट कंप्यूटर होची ओवरऑल तीन भाग रे विभक्त करा जाय छी पहिला एनालॉग कंप्यूटर दो नंबर ला डिजिटल कंप्यूटर तीन नंबर ला हाइब्रिड कंप्यूटर ओके वी विल डिस्कस ऑल द कंप्यूटर्स बिट बाय बिट फर्स्ट कंप्यूटर According to data handling or type of data receiving computer is divided into three types. Digital computer, analog computer, hybrid computers. On the basis of computer size, computers are divided into four types. Number one, microcomputer. Number two, mini computer. Number three, mainframe computer. Number four, supercomputer. Okay. Who prakar of साइज अनुसार कंप्यूटर को चार भाग विभक्त करा जाय छी ऑन द बेसिस ऑफ पर्पस वाइज पर्पस को पर्पस रे हमें व्यवहार कर देबी द कंप्यूटर डिवाइडेड इनटू टू टाइप्स को उद्देश्य रे कंप्यूटर को हमें व्यवहार कर देबी सेति ले हमें कंप्यूटर को दो भाग रे विभक्त कर देबी नंबर 1 हला कोन जनरल पर्पस कंप्यूटर नंबर 2 स्पेसिफिक पर्पस कंप्यूटर
First, we'll see what is digital computer. Digital computer. Digital is a word which has been derived from the word digit. Digit means 0, 1, 2, 3, 4, all are digits. So, digital computer is a computer that performs calculations and logical operations with quantities represented as digits. Usually in the binary number system, that is 0 and 1. Tamane kon? Na jo computer mathematical calculation ebong logical calculation koruthibo ka sajana table quantity sajare ba digit sajare sankhya sajare se sankhya kie na table shuna hoye that is binary number mane jo computer table 0 au 1 sajare calculation kimba logical operation koruthibo sei computer kan koiba digital computer. Definition 2, jo definition ta bhal lagibo likhi rakhibo, a computer that accepts and processes data that has been converted into binary numbers, that computer is also called a digital computer. That means a computer which accepts and processes data in the form of binary digits, that is 0 and 1. That means whatever we feed the data into the computer, whatever we feed the data and the instructions into the computer, all the data and the instructions will be converted into binary numbers. That computer is known as digital computer. Tamane jo computer ku ame data instruction daba, jodi se computer amo data and instructions ku shunya kare convert karuthubo, tale se prakara computer ku ame koiba digital computer. The characteristics of digital computer we will discuss now. It can store data for future reference. Ame bhavishyakare jo data ko store kari pariba se data ko ame modhya pai pariba future pai ame taku store kari rakhi pariba kothire na digital computer. It can store data for future reference. Dui number hala tar characteristics kon. It has a memory to store the data and information. In a digital computer having memory to store the data and information. माने digital computer गोटे memory अछि बा गोटे स्मृति कोष अछि जोंतरे कि data और information को store करके future पाई रखियबो. They are used only for calculation. Digital computers are used only for calculation. For example बुझिबा digital computer कोन देखिबा all PCs. All PCs मान all personal computers. IBM PC, the Apple Macintosh, as well as modern smartphones, laptops, all are digital computers. Next, we'll jump to analog computer. What is analog computer? Analog, the word, it is our India word, our word, it is our Greek word. Sir, mane kon? Analog is a Greek word, which means establishing relation. Sorry. Establishing relation between two similar quantities. Analog is a Greek word which means establishing relation between two similar quantities. Analog माने कौन? दीटा एक प्रकार राशि मध्ये संपर्क रक्षा करबा को relation रक्षा करबा को analog कहले. Analog रो अर्थ होची दीटा एक प्रकार quantity भीतर गो relation रक्षा. For example गोटे quantity टू आ गोटे quantity को convert करबा परिवर्तन करबा को analog कहले. What is analog computer? Now we know from digital computer only used for calculation. माने calculation पर जो computer को व्यवहार करा जाए तब हमें digital computer कहते हैं. तो what is analog computer? Analog computer is a computing device that works on continuous range of values and measurements since they deal with continuous quantities. That computer is called analog computer.
दैट मीन्स जो कंप्यूटर को आम जो कंप्यूटर कंटिन्यूअस वैल्यू आम ठीक है एवं से मेजरमेंट में व्यवहार कर कंप्यूटर को आम कौन कौन ना एनालॉग कंप्यूटर ओवरऑल कहवा गले एनालॉग कंप्यूटर इज ए डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस व्हिच इज यूज ओनली फॉर मेजरमेंट जो कंप्यूटर को आम मेजरमेंट करने व्यवहार करती से कंप्यूटर को एनालॉग कंप्यूटर कह जाए द सिमिलर क्वांटिटीज आर एस्टैब्लिश्ड बिटवीन जो वर्ड आम देखिले एनालॉग इज ए ग्रीक वर्ड व्हिच मींस एस्टैब्लिश्ड रिलेशन बिटवीन टू सिमिलर क्वांटिटीज तमाने कोन दीटा सिमिलर क्वांटिटी मध्ये रिलेशन बा कन्वर्सन जो हुए सेटा केवल एनालॉग कंप्यूटर करि पारे सेटा को टू क्वांटिटी मध्ये हुए तार एग्जांपल मे देछि द सिमिलर क्वांटिटीज आर एस्टैब्लिश्ड बिटवीन करंट एंड वोल्टेज दैट मींस करंट कैन बी कन्वर्टेड इनटू वोल्टेज एंड वोल्टेज कैन बी कन्वर्टेड इनटू करंट करंट को वोल्टेज रे कन्वर्सन करि हबो वोल्टेज को करंट रे मध्ये कन्वर्सन करि हबो यार काम की करि परबो ना दैट इज एनालॉग कंप्यूटर प्रेशर टेंपरेचर वॉल्यूम ये जो तीन टाला प्रेसर टेम्परेचर वॉल्यूम ताको कन्वर्सन करि परबो केवल प्रेशर को टेम्परेचर टेम्परेचर को वॉल्यूम वॉल्यूम टू टेम्परेचर टेम्परेचर को प्रेशर ये सब कन्वर्सन पॉसिबल विथ द हेल्प ऑफ एनालॉग कंप्यूटर स्पीड एंड डिस्टेंस स्पीड को कन्वर्ट करि हबो डिस्टेंस को कन्वर्ट करि हबो स्पीड को एटा केवल पॉसिबल हबो एनालॉग कंप्यूटर द्वारा एनालॉग कंप्यूटर कैरेक्टरिस्टिक है दे हैव नो स्टोरेज कैपेसिटी जेमि हमरा डिजिटल कंप्यूटर रे स्टोरेज कैपेसिटी अछि अच्छी अर्थात ये डाटा इनफर्मेशन को स्टोर करके फ्यूचर पाई रखी पारे बट इन केस ऑफ एनालॉग कंप्यूटर दे हैव नो स्टोरेज कैपेसिटी बिकॉज दे वी कैन नॉट सी द वी कैन नॉट रिट्राइव द डाटा फॉर फ्यूचर रेफरेंस एथिरे स्टोरेज कैपेसिटी नाही एथिरे कोनसी डाटा को स्टोर करके रखी हबनी एनु आमे कोन करबा ना जहाँ ये देखे इमीडिएट रिजल्ट देखे आपको स्टोर करके रखी हम ना बिकज इट हैज नो मेमोरी दे हैव नो मेमोरी एनालॉग कंप्यूटर हैव नो मेमोरी इट इज इंपोर्टेंट वेरी वेरी इंपोर्टेंट थिंग एनालॉग कंप्यूटर हैज नो मेमोरी बट डिजिटल कंप्यूटर हैविंग मेमोरी दे डिस्प्ले रिजल्ट इमीडिएटली एनालॉग कंप्यूटर जहाँ प्रोसेसिंग हम सांगे सांगे रिजल्ट देखे दे आर यूज इन इंडस्ट्रियल एंड प्रोसेस कंट्रोल सिस्टम एनालॉग कंप्यूटर गुड़ को यूज करा जाए ना सब इंडस्ट्री मानक यूज करा जाए एवं प्रोसेस कंट्रोल सिस्टम पाई सिस्टम को केमती कंट्रोल करा जीवो प्रोसेसिंग करा जीवो तापे मध्ये यूज करा जाए दे आर वेरी चीप फॉर दैट डिजिटल कंप्यूटर आर रेट मध्ये डिजिटल कंप्यूटर थारो बहुत कम एग्जांपल स्पीडोमीटर स्पीडोमीटर कौन ना स्पीडोमीटर आपण मान देखिथिबे मोटरसाइकिल लागी जोटा आमे आगे लागथिबो गाड़ी चलिले तार कंटाटा देखे जोर जिते जोर गाड़ी चलो कंटाटा देखो दैट इज स्पीडोमीटर कंटाटा से बेस देखे तामने आम जिते जोर चल अर्थात ये कौन कर डिस्टेंस को स्पीड रे कन्वर्ट करे गोटे घंटे कितने किलोमीटर चलिए ये देखाए तो स्पीडोमीटर इज एन एग्जांपल ऑफ एनालॉग कंप्यूटर रिस्ट वॉच मध्ये गोटे एग्जांपल ऑफ एनालॉग कंप्यूटर वोल्ट मीटर जो लगे स्टेबलाइजर देहरे वोल्ट मीटर देखो से भोल्टेज आम चिकी देते भोल्टेज देखाए दैट मीन करेंट कन्वर्टेड इन टू भोल्टेज मन करूँ बर्तमान फर एक्जाम्पल मन कर बर्तमान बाजी राति आठटा तो राति आठटे मुझे भोल्ट मीटर को जो बटन को चिकी देवी देखे मन करूँ शहे भोल्टेज कितु कल सका गोटे घंटा पर जन जी आस पचारे राति आठटे केोल्टेज थी देखे कितु आम आगे देखे पार ना बिकज इट हाज नो मेमोरी नेक्स्ट हूँ आमिटर आमिटर राम कौन ना इट डिस्प्ले द करेन्ट ये करेन्ट को डिस्प्ले कै आमिटर मध्य गोटे एक्जामपल हूँ आम एनालॉग कंप्यूटर नेक्स्ट है थर्मोकपल थर्मोकपल गोटे न्यू वर्ड थर्मोकपल कौन ना व्हिच कन्वर्ट टेम्परेचर इंटु करेन्ट और करेन्ट इंटु टेम्परेचर थर्मोकपल काम कौन ये गोटे टेम्परेचर को कन्वर्ट करे करेन्ट को तो थर्मोकपल इंडस्ट्री मानक यूज कराए देखी थे आपण मैंने आईरन में गोटे थर्मोकपल लगी सी कौन कैसे ना आम केम्परेचर आम मोड़ी सेटिंग करदे से टेम्परेचर आपे आपे कटि जाए से थर्मोकपल काम ये मेजर्स द टेम्परेचर नेक्स्ट आम आरंभ करवा आम नेक्स्ट वीडियो रे पढ़ा हाइब्रिड कंप्यूटर ये रोची जय जगन्नाथ जदि वीडियो टी आपण मानक भल लगे शेयर करूँ लाइक करूँ नेक्स्ट वीडियो
ମୁଁ ପୁଣି ଅପଲୋଡ଼ କରିବି। ଆପଣମାନେ ଯଦି ମୋତେ ଏନକରେଜ୍ କରନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।